Welcome to Swastik Academy's online classes. My name is Jeena Shah. I am your SST teacher. Today is the time to learn the lesson number 3, part 3. Lesson number 3 is ancient towns and structures. In previous two videos, we have completed half of the lesson. In this third lesson, we have seen different towns of the Harappan civilization. We saw their town planning also. We saw that public bath in Mohenjo-daro. We learned that Lothal was the industrial city. We also saw that Dholavira was the trilateral state. Then we saw the Kalibangan, that was the town headquarter of the agriculture. So we saw this kind of town planning of Harappan civilization. Then we also saw the economic life in Harappan civilization. We saw that what business they used to do, what trades they used to do. We also saw that they were not doing trades only in India but also in international. On international level, we saw that our cotton clothes, Harappan civilization's cotton clothes used to reach to the Egypt. So we saw that. Then we saw the social life of the Harappan civilization. We saw what the people of the Harappan civilization used to eat. We saw that what the Harappan civilization used to wear. Women and men used to wear two piece of clothes. So we saw all this stuff previously. We also saw how their tools were and what are their utensils, what are their jewelry and stuff like that. So we saw all this stuff in social life. Now today is the time to move to the religious life and funeral of the Harappan civilization. That is on page number 14. Religious life and funeral. We get information regarding religious life of Harappan civilization from the idols and posture. Among the idols excavated, the idols of Matraka Devi has been found. Historian considered it the symbol of Mother Earth. It means people of Harappan civilization must have worshipping Mother Earth specially, as it gives grains and water. हमने जब excavation के दौरान ये Matraka Devi का जो idol statue हमें मिला है, इससे हमें ऐसा लगता है कि Harappan civilization जो है, वो शायद ये Matraka Devi का देवी की पूजा करते होंगे. Matraka Devi का दूसरा नाम है Mother Earth, यानी वो उन्हें अर्थ की देवी मानते होंगे क्योंकि वो हमें खाना देती थी और पानी भी देती थी. Besides this, they might have been worshipping tree animals, नाग देवता, स्वस्तिक etc. इसके अलावा शायद वो लोग नाग की और trees की और animal की और जो स्वस्तिक सिंबल है उसकी भी शायद पूजा करते होंगे. Remains of worshipping fire have been found from Lothal and Kalibangan. Lothal और Kalibangan से हमें ये भी पता चला है कि वो लोग fire की भी पूजा करते थे, यानी अग्नि को भी एक देवता मानते थे, अग्नि को भी एक भगवान मानते थे. People of Harappan civilization might have been dead people, burning dead people. Also, evidence of Agni sanskar have been found at many places. They buried dead people, person. Also kept some of the things with dead people. It tells us about their imagination that there is life after death. Harappan civilization में दोनों चीजें देखी जाती थी. एक तरफ देखा जाता था कि कुछ लोग जो है वो मरने के बाद जो funeral की विधि होती है उसमें वो लोग उनको जला देते थे. दूसरा एक group ऐसा भी था जो उनको दफना देते थे. दोनों ही group देखा गया है. दोनों ही group एविडेंस है. जो लोग जलाते थे उनके हमें काफी सारे पिक्चर्स एविडेंस मिले हैं, और जो लोग दफनाते थे वो उनके साथ, जैसे कोई मर गया तो उसके साथ उसकी फेवरेट चीजें भी दफना देते थे.
कि शायद मरने के बाद भी एक जिंदगी है जहां उन्हें शायद ये सब चीजों की जरूरत पड़ेगी। तो इस तरह से उन्हें ये भी समझ थी कि मरने के बाद कोई और एक लाइफ हो सकती है। तो ये था उनका रिलीजियस और फ्यूनरल प्रोसीजर। अब हम आगे देखेंगे स्क्रिप्ट एंड लैंग्वेजेस। कॉइंस, सील्स, कॉपर प्लेट्स हैव बीन फाउंड फ्रॉम रिमेन्स ऑफ हड़प्पन सिविलाइजेशन। हड़प्पन सिविलाइजेशन में हमें ये सब मिला है। ओवर विच सम टेक्स्ट इज ट्रांसक्रिप्ट विच इज रिटन इन सम अनरिजॉल्व्ड मिस्टीरियस लैंग्वेज। ये जो कॉइन है, कॉपर प्लेट्स है, ताम्रपत्र है, भोज पत्र है, ताड़पत्र है, इन सबके ऊपर कुछ ना कुछ भाषा में, कोई ना कोई लैंग्वेज में कुछ ना कुछ लिखा गया है, लेकिन इसकी जो लैंग्वेज है वो अभी भी हमारे लिए अननोन है। Although these writings are short words in matras and joined words are found, lot of attempts have been made to decipher this script, but it has not been successful yet. इनके ऊपर हालांकि बहुत लंबा लंबा भाषण, पॉइंट छोटा होता है तो लंबा लंबा भाषण नहीं लिखा हुआ, छोटी छोटी चीजें, छोटे छोटे वर्ड्स, जॉइंट वर्ड्स, ये सब लिखा हुआ है, लेकिन हमने बहुत कोशिश की इसको डिसाइफर करने की, डिसाइफर करना यानी इसको समझने की, पर हम अभी तक इसमें कामयाब हुए नहीं हैं। प्लेसेस ऑफ हड़प्पन सिविलाइजेशन इन गुजरात। गुजरात में हड़प्पन सिविलाइजेशन के कौन कौन से प्लेसेस हैं वो अब हम देखेंगे। स्मॉल एंड बिग कॉलोनीज ऑफ हड़प्पन सिविलाइजेशन हैव बीन फाउंड इन गुजरात लाइक रंगपुर एंड लोथल इन अहमदाबाद डिस्ट्रिक्ट, रोजड़ी इन राजकोट डिस्ट्रिक्ट, देशलपुर इन कच्छ डिस्ट्रिक्ट, धोलावीरा, सुरकोट, कोटड़ा, लखबावड़ा, लाखाबावल एंड जामनगर डिस्ट्रिक्ट, आमरा, बख्तापल्ला ऑन द बैंक ऑफ किम रिवर इन भरूच डिस्ट्रिक्ट। तो ये सब जगहों पे हड़प्पन सिविलाइजेशन की छोटी छोटी कॉलोनीज देखी गई है। ये सारे आपको नाम याद रखने हैं। एंड ऑफ हड़प्पन सिविलाइजेशन, हड़प्पन सिविलाइजेशन का अंत। हिस्टोरियन बिलीव दैट हड़प्पन सिविलाइजेशन मे हैव एंडेड बिकॉज ऑफ द अर्थक्वेक, फ्लड, एपिडेमिक और एक्सटर्नल इन्वेंजन। हड़प्पन सिविलाइजेशन का अंत कैसे हुआ होगा तो हमें एग्जैक्टली पता नहीं है, लेकिन जो हिस्टोरियन है वो कहते हैं कि शायद फ्लड आया होगा जो पूरा तबाह करके हड़प्पन सिविलाइजेशन को चला गया, या तो अर्थक्वेक आया होगा, या तो फिर कोई एपिडेमिक हुआ होगा। एपिडेमिक यानी अभी जैसे एक कोरोना वायरस पैंडेमिक है, पूरी दुनिया में फैला हुआ है, अगर वो एक ही एरिया में फैलता तो वो एपिडेमिक होता। एक्सटर्नल इन्वेजन, किसी ने बाहर से कर आक्रमण किया होगा, तो कोई भी इसमें से रीजन हो सकता है हड़प्पन सिविलाइजेशन के अंत का। However, for today historian to end it has been subject of research. हालांकि आज भी उसका अंत एग्जैक्टली कैसे हुआ उसके ऊपर हिस्टोरियन रिसर्च कर रहे हैं। अगर एंशियंट टेक्स्ट हमारी पुरानी लिखावट है, जो कि हम जानते हैं कि चार वेद लिखे गए थे, अथर्ववेद, यजुर्वेद, सामवेद और ऋग्वेद, तो इसमें ऋग्वेद जो है वो सबसे पुराना माना जाता है। तो हम उसके बारे में देखें कि ये क्या है, ऋग्वेद क्या है, उसमें क्या लिखा है और क्यों ये इतना इम्पोर्टेंट है। ऋग्वेद एंड इट्स स्टडी। अब फोर वेदास आर देयर, ऋग्वेद, यजुर्वेद, सामवेद, अथर्ववेद। ऋग्वेद इज द ओल्डेस्ट टेक्स्ट, ऋग्वेद सबसे पुराना है। इट इंक्लूड्स 1028 हाइम्स विच आर कॉल्ड सुक्ता। सुक्ता यानी श्लोक, जो चार पंक्तियों के, पांच पंक्तियों के, छह पंक्तियों के होते हैं, तो उन्हें हाइम्स कहते हैं, उन्हें सुक्ता भी कहा जाता था। ऋग्वेद इज अ रिप्रोजिटरी ऑफ एंशियंट नॉलेज। ऋग्वेद में एंशियंट नॉलेज भर भर के दिया हुआ है। इट इज रिटन इन ओल्ड संस्कृत और वैदिक संस्कृत लैंग्वेज, वो पुरानी संस्कृत भाषा में, या तो जिसे वैदिक संस्कृत भाषा कहते हैं उसमें लिखा हुआ है। विच विद द हेल्प ऑफ ऋग्वेद वी गेट इंफॉर्मेशन अबाउट पॉलिटिकल, सोशल, इकोनॉमिक एंड रिलीजियस लाइफ ऑफ आर्यन। उस समय जो आर्यन लोग थे हमारे यहाँ पे, तो उन आर्यन लोगों की सोशल,
Vedas along with relics to know about history. हमारे जो हिस्टोरियन होते हैं वो ये वेदा की बहुत अच्छी स्टडी करते हैं, चारों के चारों वेद की, ताकि वो पुराने जमाने के बारे में और इंफॉर्मेशन ले पाए. Some of the hymns of Rigveda are in dialogue form. कोई कोई जो ये श्लोक वगैरह है वो तो डायलॉग फॉर्म में लिखे गए हैं, जो डबल डॉट करके हम इंग्लिश में लिखते हैं वैसे. There are references in life of common men in Rigveda. एक कॉमन मैन की लाइफ ऋग्वेद में अच्छे से बताई गई है. देर आर रेफरेंसेज ऑफ पॉलिटिकल इंस्टीट्यूशन लाइक गण, सभा एंड समिति. उस समय जैसे हमारे यहाँ राज्यसभा लोकसभा होते थे, उस समय पे गण, सभा और समिति होती थी, और ये सब भी ऋग्वेद में अच्छे से बताया. सभा वॉज अ स्मॉलर इंस्टीट्यूशन एज कम्पेयर टू समिति. समिति बहुत बड़ा था, सभा छोटा था. हेड ऑफ द स्टेट सेट इन द सेट इन एंड डिस्कस द इम्पोर्टेंट इश्यूज ऑफ द स्टेट एंड गेव जस्टिस. ये सभा और समिति में जो उस स्टेट का हेड हुआ करता था वो वहां पे बैठता था, इम्पोर्टेंट इश्यूज जो होते थे वो सब डिस्कस करते थे, और फिर अच्छे से अच्छे जस्टिस लिए जाते थे. समिति वॉज एन एलाबरेटेड बॉडी ऑफ एन ऑफ दैट इलेक्टेड द किंग. समिति जो थी वही राजा को चुनती थी. आर्मी चीफ एंड प्रिस्ट वेर अपॉइंटेड टू असिस्ट द किंग. राजा को कौन चुनता था, तो प्रिस्ट यानी साधु संत और आर्मी चीफ यानी आर्मी का हेड. वो जानता था कि लड़ाई हुई तो राजा इतना सक्षम होना चाहिए कि लड़ाई भी करे. पंडित को ये भी पता था कि राजा इंटेलिजेंट भी होना चाहिए, तो वो दोनों मिलकर ही राजा का सिलेक्शन करते थे. वन ऑफ द वर्क ऑफ द किंग वॉज घोषणा. घोषणा मीन्स वॉर. एक राजा का कर्तव्य था कि वो हमेशा वॉर करे. फ्रॉम ऋग्वेद वी गेट रेफरेंस ऑफ बैटल्स बिटवीन 10 किंग्स ऑन द बैंक ऑफ रावी रिवर. ऋग्वेद में हमें ये भी पता चलता है कि 10 राजाओं ने रावी नदी के किनारे लड़ाई की थी. ऋग्वेदा प्रोवाइड अस इंफॉर्मेशन अबाउट द सोशल लाइफ ऑफ आर्यन. ऋग्वेद हमें आर्यन लोगों की सोशल लाइफ के बारे में बताता है. वन ऑफ द यूनिट ऑफ सोसाइटी वॉज फैमिली. एक छोटा सा यूनिट था फैमिली, एंड द फैमिली सिस्टम वॉज पैट्री आर्चरल एंड इट वॉज जॉइंट फैमिली सिस्टम. उस समय की जो फैमिली सिस्टम थी वो जॉइंट फैमिली थी. हमारी तरह नहीं कि अलग अलग रहते थे. चाचा के लड़के, नाना, दादा दादी, ये सब लोग मिलकर एक ही घर में रहते थे. जॉइंट फैमिली सिस्टम थी. सोसाइटी वॉज नॉट डिवाइडेड इन टू कास्ट एंड रेसेस. कोई कास्ट और कोई रेसेस नहीं थी उस समय. सो ऑल वेर इक्वल इन द सोसाइटी. सभी लोग इक्वल थे. देर वॉज नो डिस्क्रिमिनेशन ऑफ हाई एंड लो स्टेटस. कोई अमीर है, गरीब है, ऐसा कोई नहीं था. वुमेन हैड हाई स्टेटस इन सोसाइटी. लड़कियों को बहुत मान दिया जाता था उस समय सोसाइटी में. फेमिनिज्म वॉज देयर एंड वुमेन वेर कंसिडर्ड एज को वर्कर एंड देयर प्रेजेंस इन यज्ञ वॉज एसेंशियल. फेमिनिज्म यानी औरतों को बहुत मान दिया जाता था. इवन यज्ञ में भी उनको बैठने की छूट थी. अगर यज्ञ में कोई लेडी नहीं बैठी है तो यज्ञ पूरा नहीं माना जाता था. दे कुड ऑल्सो स्टडी. लड़कियां उस समय पढ़ाई भी कर सकती थी. अमंग देम पपाला, लोपामुद्रा, घोषा एक्सेट्रा क्रिएटेड रिचास ऑफ ऋग्वेदा. गर्ल्स गॉट मैरिड ओनली वेन दे वर एडल्ट. उस समय ये तीन महिला जो थी, अपाला, लोपामुद्रा, घोषा, ये सब बहुत ही पॉपुलर थी. इन्होंने ऋग्वेद लिखने में भी मदद की है. और उस समय लड़कियां तब शादी करती थी जब वो एडल्ट हो जाती थी, बड़ी हो जाती थी. मेंशन ऑफ वर्शिप ऑफ नेचर इज ऑल्सो फाउंड इन ऋग्वेद. ऋग्वेद में ये भी हमें पता चलता है कि वो लोग नेचर की पूजा करते थे. वर्शिपिंग इंद्र, वरुण, अग्नि, सूर्य एक्सेट्रा इज मेंशन इन ऋग्वेद. हमें भी पता है इन सब के बारे में, राइट? ये सारे वरुण देव है, अग्नि देव है, सूर्य देव है, तो हम नेचर की पूजा करते हैं. देयर इज मेंशन ऑफ उषा एज गॉड
lives, जिसकी वजह से हमें पता चलता है कि उनकी लाइफ में हड़प्पन सिविलाइजेशन लोगों की लाइफ में एनिमल्स का बहुत महत्व रहा होगा. इट वॉज कॉमन अमंग द ट्राइब्स टू फाइट फॉर एनिमल्स. प्रॉपर्टी वॉज मेनली डिसाइडेड ऑन द बेसिस ऑफ नंबर ऑफ कैटल. उस समय लोग एक दूसरे के एरिया के लिए, घरों के लिए नहीं लड़ते थे. उस समय लोग एनिमल्स के लिए लड़ते थे. वो उसके ऊपर लड़ता था तो उसके जितने एनिमल्स है वो इसके हो जाते थे. तो एनिमल्स के लिए लड़ते थे. सबसे ज्यादा रिच आदमी उसको माना जाता था जिसके पास सबसे ज्यादा कैटल्स हो. एनिमल हस्बेंड्री वॉज डन कलेक्टिवली एंड एग्रीकल्चर वॉज सेकेंडरी इन द अर्ली स्टेज ऑफ ऋग्वेद एज. ऋग्वेद में हमें ये पता चलता है कि एनिमल को पालना सबसे मेन बिजनेस था और सेकेंड बिजनेस था एग्रीकल्चर, खेती. तो इस तरह से हम ये थर्ड चैप्टर यहाँ पे कंप्लीट कर रहे हैं. नेक्स्ट वीडियो में हम लेसन नंबर 4 से कंटिन्यू करेंगे. तब तक के लिए घर पर रहिए, हेल्दी रहिए.